Hello class, in this video we are going to study about consumer equilibrium in the case of two commodity with different prices, schedule and graph. Let us proceed to this topic. Hello students, here this is Deepthi ma'am. Today we are going to start our next topic. In the previous video we have already discussed about the utility law of diminishing marginal utility and the consumer equilibrium, okay? But in this video we have to study about the two commodity case, in which we have already studied the one commodity case in the previous video, okay, in which the consumer invests his entire income on the one commodity. We have already discussed, but in this video we are going to discuss when the consumer expends his entire income or invests his entire income only on two commodity, okay. So let us start today's topic. Here it is given first. Case of two commodity, we have to study about this only today. Okay. First of all, we have to go to the definition. The definition is given here. The consumer is said to be in equilibrium at a point at which the utility per rupee of both the goods are equal in symbolic terms. One by one, we will just understand all these things. Here it is given that consumer is said to be in equilibrium. Equilibrium, we have already discussed what is the meaning of the equilibrium. Equilibrium means what? That there is no any change in the satisfaction of the consumer. जहाँ हमें consumer की satisfaction में कोई भी change देखने को नहीं मिलता है, totally उससे consumer जो है वो satisfied रहता है, जो कि हम लोगों ने consumer equilibrium में already equilibrium के बारे में पढ़ा है, okay? But when the consumer spent his all entire income on two commodity, to what will be the case arise here? Okay, here it is given at which the utility per rupee of both the goods are equal in symbolic terms. Means consumer equilibrium case of two commodities. Consumers में ये चीज़ बोलना चाह रहा है कि जब consumer two commodity पे अपनी सारी इनकम इन्वेस्ट करता है तो उससे जो मिलने वाली यूटिलिटी होती है, जो सेटिस्फेक्शन होती है, वो दोनों गुड्स की सेम होनी चाहिए, ओके? तो टू कॉमोडिटी में हमको ये चीज देखना है इन द सिंबॉलिक टर्म्स. सिंबॉलिक टर्म्स मींस यू कैन सी इट इज गिवन हियर, एमयू एक्स अपॉन पी एक्स इक्वल टू एमयू वाई अपॉन पी वाई इक्वल टू एमयू एम, ओके. एमयू एक्स अपॉन पी एक्स मीन्स वॉट? मार्जिनल यूटिलिटी ऑफ गुड्स एक्स पर रूपी, ओके. Or you can say marginal utility per rupee. If I will say the from the consumption of Maggi, if I am getting 50 utils, अगर हमें Maggi consumption करने से 50 utils की satisfaction मिल रहा है, okay? And Maggi की cost है 10 rupees, तो rupees 1 के according अगर हम देखें तो कितने utils का satisfaction देखने को मिलेगा? 5 utils, okay? तो 5 utils का अगर commodity X का use करने में हमको मिल रहा है, तो हमें at last we have to find out this thing कि at last हमें वो चीज MUY upon PY में 5 utils देखने को मिलती है कि नहीं. तो case ऐसा होना चाहिए in which we have to find in both the case in X or either in Y, we have to get the equal satisfaction when the consumer invests his total income, means MUM, marginal utility of money. जब वो अपनी टोटल इनकम इन्वेस्ट करता है तो उसको ये सेटिस्फेक्शन मिलना चाहिए कि जो भी वो कम्युनिटी एक्स पे इन्वेस्ट कर रहा है या कम्युनिटी वाई पे इन्वेस्ट कर रहा है, दोनों से उसे इक्वल सेटिस्फेक्शन मिलना चाहिए, ओके. कम टू द नेक्स्ट वन. इट इज गिवन केस ऑफ टू कम्युनिटी को एग्जाम में ऐसे पूछ सकता है कि केस ऑफ टू कम्युनिटी आपका गिवन है, जरूरी नहीं कि आपको ये टॉपिक ही गिवन हो. उसमें केस ऑफ टू कम्युनिटी को वी कैन कॉल इट बाय द अदर नेम ऑल्सो. हेयर इट इज गिवन law of equi-marginal utility, law of substitution, Gerson's law, second law, law of maximum satisfaction. These are the other same by which we call it a case of two commodity also. क्योंकि एग्जाम में कभी कभी होता है कि जो टॉपिक आप गिवन है उसके अदर नेम से भी क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, ओके. या एग्जाम ये पूछ सकता है कि जस्ट वट इज द लॉ ऑफ इक्वी-मार्जिनल यूटिलिटी, जस्ट टेल दम अबाउट विथ शेड्यूल ग्राफ, मतलब उसके बारे में बताओ शेड्यूल के साथ, ग्राफ के साथ, टेबल के साथ, ओके. तो आपको सारी चीज बतानी पड़ेगी विथ शेड्यूल एंड ग्राफ. या लॉ ऑफ सब्स्टिट्यूशन ही पूछ सकता है, पर्सन सेकंड लॉ ही पूछ सकता है. बट यहाँ पे एक चीज क्लियर करना चाहती है, जो लॉ ऑफ सब्स्टिट्यूशन आपका गिवन है, इसे गॉसन्स जो है इकोनॉमिस्ट है वो उसको प्रपॉन्ड किए थे, ओके. लॉ ऑफ सब्स्टिट्यूशन का प्रपॉन्ड किए थे उन्होंने, एस्टेब्लिश किया था ये चीज लॉ ऑफ सब्स्टिट्यूशन. बट
कभी कभी होता है कि लॉ ऑफ सब्स्टिट्यूशन के जगह गॉसन सेकंड लॉ पूछ दे एग्जाम में, तो आपका सेम डेफिनेशन सेम सिचुएशन होनी चाहिए जो आप सारी चीजें केस ऑफ टू कॉम्युनिटी में डिस्कस करोगे आगे, द सेम डेफिनेशन विद द सेम शेड्यूल एंड द सेम ग्राफ. ओके, इज इट क्लियर? बट द मेन थिंग इज हियर, व्हेन इट इज आस्क्ड अबाउट द टू कॉम्युनिटी केस यू हैव टू गिव दिस डेफिनेशन. बट लॉ ऑफ इक्वी मार्जिनल यूटिलिटी का भी कभी कभी क्वेश्चन पूछता है, तो उसमें कौन से डेफिनेशन आपको लिखने होंगे, उसका क्या मतलब होता है, वो एक बार और समझ लें. वैसे सिचुएशन तो सेम होती है, चाहे हम टू कॉम्युनिटी की बात करें या चारों नेम के बारे में बात करें, सिचुएशन सेम अराइज होती है. हियर इट इज गिवन, द लॉ ऑफ इक्वी मार्जिनल यूटिलिटी स्टेट्स दैट कंज्यूमर विल डिस्ट्रीब्यूट हिज मनी इनकम. मीन्स लॉ ऑफ इक्वी मार्जिनल यूटिलिटी आपका एक ऐसा स्टेज है जहां पे जो कंज्यूमर्स अपनी इनकम इन्वेस्ट करता है दोनों गुड्स पे, ओके, इन सच वे दैट द यूटिलिटी डिराइव फ्रॉम द लास्ट रूपी स्पेंड ईच गुड्स इज इक्वल. मीन्स कंज्यूमर इस केस के बारे में ये बोलता है कि अगर वो अपनी टोटल इनकम इन्वेस्ट करता है तो जो लास्ट रूपी वो स्पेंड करता है कॉमोडिटीज पे, तो जो चाहे वो हम कॉमोडिटी एक्स की बात करें और वी आर टॉकिंग अबाउट कॉमोडिटी वाई, दोनों को जो सेटिस्फेक्शन होना चाहिए उसके लास्ट रूपी जो वो स्पेंड करेगा उसके इक्वल होनी चाहिए. मीन्स एक्स वाई से जो मुझे सेटिस्फेक्शन मिलेगा वो कंज्यूमर के लास्ट इनकम जो वो स्पेंड करेगा और एक्सपेंस करेगा कॉमोडिटी पे वो उसके इक्वल होनी चाहिए. ओके, तो दीज आर द सम इम्पॉर्टेंट थिंग्स बिफोर स्टार्टिंग एनीथिंग. आई टोल्ड यू दैट वी हैव टू नो अबाउट द टॉपिक विच वी आर गोइंग टू डिस्कस, उस चीज के बारे में पढ़ लेने से ये चीज होता है कि जो आगे हम लोग चीजें समझेंगे वो अच्छे से क्लियर हो जाएंगे. अभी तक हम लोगों ने सिर्फ वन कॉम्युनिटी के बारे में पढ़ा है, बट इसमें हम लोगों ने टू कॉम्युनिटी के बारे में हम लोगों को आगे पढ़ना है. ओके, तो ये डेफिनेशन हो गई केस ऑफ टू कॉम्युनिटी. कंडीशन अप्लाई कौन सी होती है यहाँ पे, फर्स्ट आपकी कंडीशन ये है एमयू एक्स अपॉन पी एक्स इक्वल्स टू एमयू वाई अपॉन पी वाई इक्वल्स टू एमयू वाई. मीन्स जो एक्स वाई की सेटिस्फेक्शन होगी यूटिलिटी पर रूपी जो हमें मिलेगी एक्स वाई की देखने को वो एमयूएम मीन्स कंज्यूमर के टोटल इनकम से इक्वल होनी चाहिए. एंड सेकेंड ये कंडीशन होनी चाहिए कि जो कंज्यूमर की टोटल इनकम है वो स्पेंड ऐसे जगह हो जहां पे उसे इक्विलिब्रियम पॉइंट देखने को मिले, जहां पे एमयू एक्स अपॉन पी एक्स और इक्वल्स टू एमयू एक्स एमयू वाई अपॉन पी वाई हमें इक्वल देखने को मिले, जो कंज्यूमर टोटल इनकम स्पेंड करेगा एट द लास्ट. ओके, तो वी हैव ऑलरेडी डिस्कस अबाउट ऑल दिस थिंग्स. लेट अस कम टू द शेड्यूल एंड देन ग्राफ. शेड्यूल ऑफ द टू कॉम्युनिटी केस इट इज गिवन हियर. दिस इज द शेड्यूल ऑफ द टू कॉम्युनिटी केस. बट बिफोर स्टार्टिंग दिस आई वॉन्ट टू क्लियर यू ऑल वन थिंग कि टू कॉम्युनिटी केस का जब भी शेड्यूल या ग्राफ बनाने की बात आती है तो बहुत बच्चे कंफ्यूज होते हैं कि बहुत ही डिफिकल्ट होता है बनाने में, क्योंकि अभी तक हम लोगों ने कोई भी सिचुएशन देखा है हमेशा प्राइस को इक्वल लेके ग्राफ बनाया है जो कि इजी वे में वो ग्राफ हमारे बन जाते थे. बट जब भी टू डिफरेंट प्राइस की हम बात करते हैं तो बहुत क्वेश्चन ऐसे होते हैं जो बच्चे पूछते हैं कि ग्राफ उसका नहीं बन पा रहा है बट शेड्यूल जो है वो बहुत ही आराम से बन जा रहा है. बट इस वीडियो में जो मैं शेड्यूल बनाऊंगी उसमें मैंने इनकम और कॉम्युनिटी एक्स का जो प्राइस है और कॉम्युनिटी वाई की जो प्राइस है मैंने उसको इस तरीके से लिया है कि जो आपका शेड्यूल है और जो आपका ग्राफ है वो इजी वे में बन जाएगा और हम लोग कंज्यूमर इक्विलिब्रियम पॉइंट को बहुत ही अच्छे से शो कर सकते हैं इसमें. ओके, तो यहाँ पे टू केस होते हैं जहां पे प्राइस हमें इक्वल देखने को मिलती है. ओके, तो प्राइस इक्वल जब हम लेते हैं तो हम लोगों ने बहुत से वीडियोस में देखा होगा ऐसा जहां पे प्राइस की कॉमन सी चीज है कि जब प्राइस इक्वल रहती है तो ग्राफ बहुत इजी वे में बच्चों से बन जाता है. बट कभी कभी सिचुएशन ऐसी होती है कि जहां पे प्राइस जो है वो डिफरेंट दिया रहता है टू कॉम्युनिटी का तो ग्राफ वहां पे नहीं बन पाता है. तो बट इस वीडियो में बहुत ही इजी वे में हम लोग शेड्यूल और ग्राफ भी बनाएंगे जब प्राइस दोनों कॉम्युनिटी की डिफरेंट रहेगी इक्वल नहीं रहेगी. ओके, तो इट इज गिवन टू कंडीशन व्हेन प्राइस आर इक्वल. तो व्हेन प्राइस आर इक्वल ये शेड्यूल और इसका ग्राफ कोई भी बना सकता है. बट सिचुएशन मैंने कहा बोला कि कहां पे बहुत डिफिकल्ट होता है कोई भी चीज बनाने में तो इट इज गिवन हियर व्हेन प्राइस आर डिफरेंट. जब प्राइस टू कॉम्युनिटी की डिफरेंट रहती है तो शेड्यूल तो हम लोग इजी में बना लेते हैं कोई भी नंबर्स लेके कोई भी इनकम लेके. बट ग्राफ की जब बात आती है तो ग्राफ में हमारा इक्विलिब्रियम पॉइंट एक्जैक्टली दिखता नहीं है
कि कहाँ पे वो गिवन है. ओके बहुत से बच्चे वहां पे नंबर्स को प्लॉट नहीं कर पाते हैं और वो क्वेश्चन भी अराइज करते हैं कि मैंने नहीं देखा कि कहाँ पे कौन से नंबर को प्लॉट किया और कहाँ पे कंज्यूमर इक्विलिब्रियम पॉइंट है. ओके बट यहाँ पे मैंने इनकम या गुड एक्स की जो प्राइस है, गुड वाई की जो प्राइस है, मैंने उसको इस वे में लिया है कि आप इजी वे में शेड्यूल भी बना सकते हो और ग्राफ भी बना सकते हो. ओके बट फर्स्ट कम टू द शेड्यूल. इट इज गिवन हियर. शेड्यूल आपका गिवन है यूनिट्स 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. ये आपके यूनिट्स कंजप्शन है. आपने जो कंजप्शन किया है, कितने यूनिट्स का कंजप्शन किया है, वो आपका यहाँ पे गिवन है. आप इस चीज को नोट डाउन भी करते जाओ, क्योंकि अगर आप इस शेड्यूल को और ग्राफ को कहीं भी नोट डाउन कर लोगे तो अगर एग्जाम में टू डिफरेंट प्राइस का कोई भी केस आएगा तो आप इजी वे में इसको शेड्यूल और ग्राफ को बना सकते हो. ओके इट इज गिवन है यूनिट्स 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. ये यूनिट्स कंजप्शन आपका गिवन है. कंज्यूमर की इनकम आई हैव टेकन हियर ₹30. कंज्यूमर की इनकम मैंने यहाँ पे 30 लिया है. प्राइस ऑफ गुड एक्स मीन्स वी कैन टेक एज अ मैगी, उसकी प्राइस ₹10 है. प्राइस ऑफ गुड वाई आप अज्यूम कर सकते हो चॉकलेट, इट इज ऑफ ₹2. इस प्राइस को एंड इस कंज्यूमर इनकम को आप नोट डाउन कर सकते हो क्योंकि इसी के थ्रू आपका ग्राफ बन सकता है. अगर आप कोई और इनकम लेके बनाने की कोशिश कर सकते हो, ट्राई कर सकते हो, इट इज वेरी गुड. बट इस चीज को भी आप अप्लाई कर सकते हो इन टू डिफरेंट प्राइसेस केस में. ओके नेक्स्ट इट इज गिवन हियर MUX मैगी. मार्जिनल यूटिलिटी का केस है यहाँ पे. वो लॉ हम लोग यूज करते हैं, लॉ ऑफ डिमिनिशिंग मार्जिनल यूटिलिटी, जहां पे हमें ये देखने को मिलता है जैसे जैसे कंज्यूमर अपनी एक एक यूनिट से कंजप्शन करता है वैसे वैसे जो उसकी सेटिस्फेक्शन लेवल होती है वो डिक्लाइन होती जाती है. वो चीज हम लोग स्टार्टिंग से पढ़ते आ रहे हैं. तो यहाँ पे यही चीज गिवन है. उसने यूनिट्स 1 का कंजप्शन किया तो 100 यूनिट्स का सेटिस्फेक्शन हुआ. फिर सेकंड यूनिट्स का कंजप्शन किया तो 80 यूनिट्स का सेटिस्फेक्शन हुआ. जैसे जैसे उसने यूनिट्स को इंक्रीज किया, यूनिट्स को का कंजप्शन करना स्टार्ट किया, वैसे वैसे जो उसकी यूटिलिटी थी वो कम होते गई. ओके चाहे हम एक्स की बात करें चाहे वाई की बात करें, बट वी हैव टू फाइंड आउट इन दिस की MUX अपॉन PY इक्वल्स टू MUY अपॉन PY किसके इक्वल होना चाहिए. कंज्यूमर के इनकम के इक्वल होना चाहिए. ओके तो टू टेक आउट दिस MUX अपॉन PX वी हैव टू अप्लाई वन फॉर्मुला. इट इज गिवन हियर. प्राइस ऑफ गुड एक्स ₹10 मीन्स ₹10 में अगर उसको एक्स कॉमोडिटी को मीन्स मैगी से हमें 100 यूनिट्स का सेटिस्फेक्शन मिलता है तो ₹1 के अकॉर्डिंग अगर हम देखें तो हमें कितना सेटिस्फेक्शन मिलेगा. मीन्स वी हैव टू डू 100 upon 10. ओके देन वी विल गेट ओनली 10 यूनिट्स. तो 1 by 1 वी हैव टू टेक आउट ऑल दीज 100, 80, 60, 40. मीन्स हम अगर ₹1 के अकॉर्डिंग देखें तो हमें हर यूनिट पे कितने यूनिट्स का सेटिस्फेक्शन देखने को मिल रहा है. ओके तो इन फर्स्ट वी गेट 10, देन वेन वी डिवाइड 80 by 10 वी गेट 8, देन 6, 4, 5, 0. मीन्स यूटिल्स उसको सेटिस्फेक्शन इस लेवल पे मिल गया कि उसकी जो कंजप्शन लेवल थी वो नेगेटिव वे में फिर नीचे चली जाती है. ओके -2 पे वो आ जाता है. ऐसा केस हो जाता है तो सेटिस्फेक्शन लेवल का. नेक्स्ट वेन वी टॉकिंग अबाउट MUY, तो MUY में सिचुएशन क्या होती है, सेम चीज है. लॉ ऑफ डिमिनिशिंग मार्जिन यूटिलिटी ही हम अप्लाई कर रहे हैं यहाँ पे, जिसके वजह से MUY का भी हमें MUY जो है वो डिक्लाइन देखने को मिल रहा है मार्जिन यूटिलिटी वाय का. बट हेयर इट इज गिवन द प्राइस ऑफ चॉकलेट ₹2. ₹2 से मीन्स उसको 24 यूनिट्स का सेटिस्फेक्शन मिल रहा है. बट अगर 1 रुपए से अकॉर्डिंग देखा जाए तो देन यू विल गेट 12, देन 22 by 2 यू गेट 11, देन 10, देन 9, 8, 7 and 6. ओके तो दीज आर द वी कैन सी हियर द सेटिस्फेक्शन लेवल ऑफ द कंज्यूमर फॉर द बोथ गुड्स. मीन्स MUX अपॉन PX एंड MUY अपॉन PY हम लोगों ने उसके प्राइस को लेके पर यूनिट और पर रुपीज के अकॉर्डिंग हम लोगों ने सारी चीजें निकाल ली है. बट सिचुएशन यहाँ पे ये है कि हमको एक ऐसा पॉइंट देखना है जहां पे MUX अपॉन PX इक्वल हो MUY अपॉन PY के. ओके तो हेयर वी कैन सी वन यूनिट वी कैन सी ऑफ एक्स इज इक्वल टू 3 यूनिट ऑफ वाई. ओके इक्विलिब्रियम पॉइंट हमें यहां पे देखने को मिल रही है एक्स के 1 यूनिट पे और वाई के 3 यूनिट पे. ओके बट हम सामने सामने वो चीज नहीं देख पा रहे. मीन्स हमें सेम सिचुएशन में सेटिस्फेक्शन देखने को नहीं मिल रहा है
बट उसने क्या किया, फिर से उसका कंजप्शन जो है उसने कम कर दिया, उसने 8 यूटर्स का उसको कंजप्शन हुआ, ओके 8 यूटर्स की उसको सेटिस्फेक्शन मिली। आफ्टर दिस ही अगेन गॉट द सेटिस्फेक्शन ऑफ 6 यूटर्स, मीन उसका कंजप्शन देख सकते हैं कि जो मैगी का कंजप्शन है वो तो कम होते जा रहा है, बट वो इक्वल नहीं आ पा रहा है चॉकलेट की, ओके। बट वी हैव टू फाइंड आउट द इक्विलिब्रियम पॉइंट, तो इक्विलिब्रियम पॉइंट हमें देखने को कहां मिलता है, मेन चीज हमारा यहाँ पे क्वेश्चन ये है। अब वो किसी भी यूनिट पे इक्विलिब्रियम पॉइंट मीन्स कभी ना कभी तरह सिचुएशन आएगी कि एक्स वाई के सेटिस्फेक्शन से मैच हो जाएगा, ओके। तो वी कैन सी एक्स के 1 यूनिट पे एंड वाई के 3 यूनिट पे सेटिस्फेक्शन देखने को मिल रहा है। आफ्टर दिस वी कैन सी यूनिट ऑफ 2 यूनिट ऑफ एक्स एंड 5 यूनिट ऑफ वाई, वी गेट अगेन द सेटिस्फेक्शन, हमें फिर सेटिस्फेक्शन देखने को मिल रहा है यहाँ पे। 8 यूनिट का सेटिस्फेक्शन देखने को मिल रहा है किस यूनिट पे, एक्स के 2 यूनिट पे एंड 5 यूनिट के वाई पे हमें देखने को सेटिस्फेक्शन मिल रहा है। देन वी आर गोट अगेन हियर इट इज गिवन 6 यूनिट, ओके 6 यूनिट्स का सेटिस्फेक्शन देखने को मिल रहा है, बट हमें यूनिट्स फाइंड आउट करना है कि किस यूनिट पे इसको सेटिस्फेक्शन देखने को मिल रहा है और एक्स और वाई में। हियर इट इज गिवन 6 यूनिट्स का सेटिस्फेक्शन उसको 3 पे मिल रहा है एंड आफ्टर दिस 6 यूनिट्स का सेटिस्फेक्शन वाई को 7 यूनिट्स पे मिल रहा है, मीन्स दोनों के यूनिट्स डिफरेंट है, बट हाँ ये सिचुएशन है कि उसको सेटिस्फेक्शन एटलीस्ट मिल तो रहा है। बट वी कैन सी दिस टू मेनी सेटिस्फेक्शन इक्विलिब्रियम, तो हमें हर जगह चीजें देखने को मिल रही है, ठीक है। हम यहाँ पे अभी सिर्फ एक कंडीशन जो मैंने आपको बताया था जहां पे एम यू एक्स अपॉन पी एक्स इक्वल्स टू एम यू वाई अपॉन पी वाई हो सकते हैं, तो हमने अभी वो चीज किया कि मार्जिनल यूटिलिटी पर रूपी के अकॉर्डिंग जो एक्स की होगी मार्जिनल यूटिलिटी पर रूपी वाई की भी होनी चाहिए। तो अभी तक हम लोगों ने इसके थ्रू से पी ए पता लगाया, बट अभी तक हम लोगों को ये नहीं पता लगा कि जो इनकम थी कंज्यूमर की उसके इक्वल है कि नहीं इनका सेटिस्फेक्शन। तो हमें ये चीज फाइंड आउट करना है कि किस यूनिट पे कंज्यूमर टोटली सेटिस्फाई है कि उसके इनकम के इक्वल जो उसने लास्ट अमाउंट स्पेंड किया दोनों कॉम्युनिटी पे वहां पे सेटिस्फेक्शन उसको दोनों कॉम्युनिटी से मिल रहा है, ओके। तो हम दे सकते हैं 1, 2, 3 मीन्स 1, 2, 3 यूनिट पे एंड 5, 6, 7 यूनिट पे उसको कंजप्शन देखने को सॉरी उसको सेटिस्फेक्शन देखने को मिल रहा है, बट कंज्यूमर इस चीज में ट्रस्ट करेगा कि कब उसकी इनकम के इक्वल ये हो रहा है। इसके लिए हम लोग को पता करना पड़ेगा कंज्यूमर कहाँ टोटली सेटिस्फाई हो रहा है, कहाँ पे उसके इनकम से सेटिस्फेक्शन लेवल मैच कर रहा है, ओके। तो वी हैव टू फाइंड आउट बाय यूजिंग द फॉर्मूला, हियर इट इज गिवन इनकम इक्वल टू पी एक्स इंटू क्यू एक्स प्लस पी वाई इंटू क्यू आर, 1 by 1 वी हैव टू टेक आउट दिस। हियर इट इज गिवन, फर्स्ट लेवल का हम निकाल लेते हैं, फर्स्ट यूनिट ऑफ एक्स वी विल राइट फर्स्ट यूनिट ऑफ एक्स एंड 10 इसका फर्स्ट यूनिट था और फिर इसको वाई का सेटिस्फेक्शन कहां हो रहा था किस यूनिट पे 3, तो एंड 3 यूनिट ऑफ वाई, ओके। अगेन इट इज गिवन हियर 8 यूनिट्स का उसको सेटिस्फेक्शन मिल रहा है किस यूनिट पे 2, तो यू विल राइट 2 यूनिट्स ऑफ एक्स। बट पहले हम इस चीज को क्लियर कर लें कि क्या चीज है, अगर हम इसको क्लियर करें तो यहाँ पे गिवन है 1 यूनिट ऑफ एक्स, फॉर्मूला यहाँ पे गिवन है इनकम इक्वल्स टू पी एक्स इंटू क्यू एक्स प्लस पी वाई इंटू क्यू वाई, तो इनकम आपका कितना गिवन है, कंज्यूमर की इनकम कितनी है 30, ओके। आफ्टर दिस इक्वल्स टू वी विल राइट एज इट इज गिवन हियर पी एक्स, पीएफ जो फॉर्मूला उसमें हम लोग को ये चीज पुट करना है कि जो एक्स की प्राइस है वो कितनी है, तो वी कैन सी इट इज गिवन हियर ₹10, तो हम यहाँ लिख देंगे 10 मल्टीप्लाई बाय क्वांटिटी मीन्स यूनिट उसकी कितनी है 1 यूनिट ऑफ एक्स, मीन्स उसको पहला सेटिस्फेक्शन कहाँ मिला एक्स के 1 यूनिट पे, तो वी विल राइट हियर 1 क्लोज द ब्रैकेट 10 प्लस 3 यूनिट ऑफ वाई, बट वाई की प्राइस क्या है अकॉर्डिंग टू द फॉर्मूला वी हैव टू गो हियर, फॉर्मूला के अकॉर्डिंग हम वो चीजें देखेंगे। तो पी वाई की प्राइस कितनी दी है यहाँ पे मीन्स गुड वाई जो हमारा चॉकलेट उसकी प्राइस क्या है 2, तो 2 इंटू क्वांटिटी मीन्स यूनिट उसकी कितनी यूज किया 3। अब वी हैव टू फाइंड आउट हियर कि जो उसकी सेटिस्फेक्शन लेवल ही हमें देखने को मिल रही है क्या इनकम
कंज्यूमर के एकदम की इक्वल है कि नहीं, तो पहले हम ये चीज देख लेते हैं, क्योंकि हम लोग को कंज्यूमर के इक्विलिब्रियम पॉइंट को देखना है जहाँ पे उसके इनकम से दोनों कम्युनिटी का सेटिस्फेक्शन लेवल मैच करेगा. ओके, 30 एयर लीटर्स वी विल राइट हियर, देन 10 मल्टीप्लाई 1 विल गेट 10, देन प्लस 2 इज 6, यू विल गेट ओनली 16. ओके, एंड हियर इट इज गिवन 30. तो वी कैन से कि इसको इसकी इनकम तो बहुत अधिक है, बट उसका सेटिस्फेक्शन आप देख सकते हो बहुत कम हो रहा है, ओनली 16. तो दिस इनकम इज नॉट इक्वल टू द बोथ कम्युनिटी सेटिस्फेक्शन लेवल. मींस आप बोल सकते हो जो कंज्यूमर की इनकम है वो एक्स और वाई के सेटिस्फेक्शन लेवल से मैच नहीं कर रही है. ओके, सेकेंड इट इज गिवन हियर, अगेन इट इज गेट द सेटिस्फेक्शन एट 2 यूनिट. 2 यूनिट ऑफ व्हाट? 2 यूनिट ऑफ एक्स. 2 यूनिट ऑफ एक्स आप इस चीज को देख सकते हो, यहाँ पे इसको 8 का सेटिस्फेक्शन हो रहा है किस यूनिट पे? 2. तो यू राइट 2 यूनिट ऑफ एक्स प्लस सॉरी एंड फिर कौन सा सेटिस्फेक्शन मिल रहा है? हियर. तो वी कैन से 5th यूनिट ऑफ वाई, 5th यूनिट ऑफ वाई अकॉर्डिंग टू द फॉर्मूला वी हैव टू फाइंड आउट कि इनकम के इक्वल हो रहा है कि नहीं. ओके, तो इनकम एज इट इज वी विल राइट हियर equals to 2 unit of x means we have to first take price, formula ke according price kitni thi, 10 into 2, then plus 5 unit of y, y ki price kya hai? 2 into 5 we have to write to. We will get 30 equals to 30, तो आपका इनकम है, ये क्लियर है कि 30 मैं क्यों बार बार लिख रही हूँ, क्योंकि ये आपका इनकम गिवन है. देन 10 into 2 we get 20 plus 2 5s are 10. We get here 30. We can see here कि 30 जो उसकी इनकम थी उसको सेकेंड यूनिट के कंजप्शन पे एक्स के और 5th यूनिट का कंजप्शन जब किया वाई का, तो उसको सेटिस्फेक्शन वही देखने को मिला जहां पे कंज्यूमर की इनकम और जो यूटिलिटी दोनों कॉम्युनिटी से मिली वो किस लेवल पे हुई? 2nd यूनिट ऑफ एक्स एंड 5th यूनिट ऑफ वाई पे वो टोटली सेटिस्फाई हुआ जहां पे उसकी इनकम दोनों कॉम्युनिटी के यूटिलिटी से मैच कर रही. ओके, तो दिस इज इक्वल टू 30 इक्वल्स टू 30. वी कैन से कि इनकम की जो कंज्यूमर की जो इनकम है वो दोनों कम्युनिटी के यूटिलिटी से मैच कर गई एंड इक्वल हो गए एंड टोटली कंज्यूमर सेटिस्फाई है. बट हमें एक सेटिस्फेक्शन और लेवल देखने को मिला था, वो है 6. ओके, तो वी कैन से डायरेक्टली हम उस चीज को लेते हैं. ओके, हियर इट इज गिवन 2 यूनिट ऑफ एक्स एंड 5 यूनिट ऑफ वाई हो गया, बट 6 कहां पे हो रहा है? 3 यूनिट ऑफ एक्स. 3 यूनिट ऑफ एक्स में भी आपको ये चीज दिख रहा होगा, 3 यूनिट ऑफ एक्स एंड 7 यूनिट ऑफ वाई, देन 7 यूनिट ऑफ वाई. अब हम इस चीज को फाइंड आउट करते हैं कि इसको सेटिस्फेक्शन इस पे भी ऐसा तो नहीं, इसको सेटिस्फेक्शन इस पे भी मिल रहा है, तो वी हैव टू फाइंड आउट. हम फॉर्मुला अकॉर्डिंग यूज करते हैं, बट हम लोग को ये चीज पहले ही क्लियर हो गई है सेकेंड लेवल पे कि वो इनकम के इक्वल है, बट हो सकता है कभी कभी कि जो उसका सेटिस्फेक्शन लेवल है वो आगे कंजप्शन पे मैच करे, बट इट इज पॉसिबल, वी हैव टू चेक इट हियर. 3 यूनिट ऑफ एक्स, एक्स की प्राइस क्या है आपकी? 10. कंज्यूमर की इनकम आपकी है 10 into 3, देन प्लस 2 into 4, वी गेट 30, देन 30 equals to 30 प्लस 2 4s are 8. मीन्स वी कैन सी कि 30 equals to 38 आ रहा है, मीन्स ये इसके इक्वल नहीं है. जो लास्ट उसका लेवल है 3 यूनिट ऑफ एक्स एंड 7 यूनिट ऑफ वाई, इससे भी उसका जो इनकम है वो दोनों कम्युनिटी की यूटिलिटी से मैच नहीं कर रहा. दिस इज नॉट एन इक्विलिब्रियम पॉइंट. 1, 2, 3 सिचुएशन में अगर देखें तो उसको इनकम के इक्वल कहां सेटिस्फेक्शन देखने को मिल रहा है? 2nd यूनिट ऑफ एक्स, मीन्स 2nd यूनिट ऑफ एक्स 8 एंड 5 यूनिट ऑफ वाई. 5 यूनिट ऑफ वाई मीन्स इसको 2nd यूनिट पे एंड 5 यूनिट पे, वहां पे ये चीज देखने को मिल रहा है कि जो उसकी इनकम है वो दोनों गुड एक्स और वाई यूटिलिटी से मैच कर रही है. तो मीन्स हमारा इक्विलिब्रियम पॉइंट कहां बनेगा? 2nd यूनिट ऑफ गुड एक्स एंड 5 यूनिट ऑफ गुड वाई. तो शेड्यूल आपको क्लियर है, आप इस चीज को देख सकते हो, पॉज करके नोट डाउन भी कर सकते हो. आई थिंक आपको ये चीज क्लियर हो गई होगी. थोड़ा सा अच्छे से देखना तो आपको नीचे की सिचुएशन समझ में आ जाएगी. ओके, बट जो मेन चीज आपको ध्यान देनी है वो सेकंड वाली आपको ध्यान देनी है. सेकंड पे वहां पे उसको इनकम की कंज्यूमर और जो उसकी दोनों
यूटिलिटी जो उसको यूटिल्स मिल रहे हैं दोनों कॉमोडिटी से वो सेकंड पे ही, सेकंड यूनिट ऑफ एक्स और फाइव यूनिट ऑफ वाई पे ही मिल रहे हैं। तो मेन चीज हमारा ये है कि जो भी ये सेकंड यूनिट ऑफ एक्स एंड फाइव यूनिट ऑफ वाई है उसको हम ग्राफ पे इस तरीके से दिखाएं कि हमारा कंज्यूमर इक्विलिब्रियम पॉइंट सबको दिख जाए। ओके, स्टूडेंट्स भी क्लियर हो जाए कि हाँ ये कंज्यूमर इक्विलिब्रियम पॉइंट है। हमको इस तरीके से इसको प्लॉट करना है ग्राफ पे, जहां पे इजी वे में आप ग्राफ भी बना लो, ओके, शेड्यूल भी बना लो एंड इक्वेशन बेस पे भी सॉल्व कर लो। ओके, तो आपको पहले डेफिनेशन देना है, फिर शेड्यूल देना है, फिर आपको ये इक्वेशन करके दिखाना है कि कहां पे वो सेटिस्फेक्शन लेवल कंज्यूमर को मिलता है। इनकम इक्वल्स टू एमयू एक्स अपॉन पी एक्स इक्वल्स टू एमयू वाई अपॉन पी वाई। ओके, लेट्स कम टू द ग्राफ ऑफ दिस शेड्यूल, लेट्स कम। नाउ हियर इट इज गिवन द ग्राफ। शेड्यूल के बाद हम ग्राफ पे आते हैं। ग्राफ पे जहां पे मैंने एक्स एक्सिस पे लिया है कंजम्पशन ऑफ गुड एक्स मींस मैगी को मैंने लिया है, एंड देन उसी एक्स एक्सिस पे मैंने एक और चीज लिया है कंजम्पशन ऑफ गुड वाई, जो हमारी अदर कॉम्युनिटी थी, सेकंड कॉम्युनिटी, कंजम्पशन ऑफ गुड वाई। विल प्लॉट लाइक दिस, सेवन यूनिट्स तक थे तो वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स सेवन यूनिट्स वी हैव ऑलरेडी टेकन फॉर एक्स एक्स एंड फॉर वाई वी हैव टेकन फ्रॉम सिक्स, वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स सेवन। ओके, इज इट क्लियर? I have made two y-axis. Here it is given this one y-axis and this y-axis. इस y-axis पे मैंने second commodity जो y है chocolate उसको put किया है, okay? And जो ये y-axis आप देख रहे हो यहाँ पे मैंने मैगी जो first commodity उसको plot किया है, okay? But situation हमारी तो तीन जगह हो रही थी, ठीक है, जहां पे हमें marginal utility of x और marginal utility of y पर रूपी हमें देखने को मिली कि equal है, तीन situation थी। But आपको वो चीज याद है जहां पे इक्विलिब्रियम पॉइंट जो थी, जो इन कंज्यूमर के इनकम से मैच कर रही थी, वो कौन सी थी? यस, इट इज टू यूनिट्स ऑफ गुड एक्स एंड फाइव यूनिट्स ऑफ गुड वाई, व्हिच आई हैव ऑलरेडी मेंशन्ड हियर, टू यूनिट्स ऑफ गुड एक्स एंड फाइव यूनिट्स ऑफ गुड वाई। हियर इट इज गिवन, आई हैव ऑलरेडी मेंशन्ड द इक्विलिब्रियम पॉइंट बिकॉज, क्योंकि हमें इक्विलिब्रियम पॉइंट यहीं पे देखने को मिलेगी। अब वो कहां पे देखने को मिलेगी आप भी ट्राई करो, हम भी ट्राई करते हैं, ओके, बट देखते हैं। शेड्यूल में आपको बगल में आप देख सकते हो, शेड्यूल यहाँ पे गिवन है, शेड्यूल भी देख लो आप। अगर शेड्यूल आप यू हैव ऑलरेडी नोटेड डाउन समवेयर, अगर आप कहीं नोट डाउन किए तो इट इज ओके, बट शेड्यूल आई थिंक शेड्यूल की नीड होगी आपको, क्योंकि यू विल कंफ्यूज कि मैम ने प्लॉट कैसे किया डिफरेंट प्राइस का। तो आप शेड्यूल के हेल्प देख सकते हो, शेड्यूल मैं आपको बगल में शो कर रही हूँ, आप उस चीज को देख लो एंड यहाँ पे मैं उस चीज को प्लॉट करते जा रही हूँ। ओके, व्हेन वी टॉकिंग अबाउट द कम्युनिटी ऑफ एक्स, वन पे क्या प्लॉट किया? टेन, टू पे एट, थ्री पे आप देख सकते हो यहाँ पे सेवन, सिक्स, ओके, देन फोर पे आपका फोर है, फाइव पे एज इट इज आपका टू रहेगा, देन सिक्स पे आपका जीरो है, देन नेगेटिव फॉर्म में वो चला गया। व्हेन वी टॉकिंग अबाउट द वाई एक्सिस, वाई पे हम आते हैं, वन पे ट्वेल्व, टू पे इलेवन, थ्री पे टेन। थोड़ी सी कंफ्यूजन हो सकती है बट आप शेड्यूल देख लेना, क्योंकि मैं अभी शेड्यूल को नहीं देख पा रही हूँ, बट आई थिंक परफेक्ट जा रहा होगा सारी चीजें। ओके, देन थ्री पे आप देख सकते हो टेन, देन फोर पे नाइन, देन फाइव पे जो हमारा मेन है ये है इक्विलिब्रियम पॉइंट, जहां पे टू यूनिट्स ऑफ एट यूनिट्स हमें यहाँ पे देखने को मिल रहा है, फाइव यूनिट्स ऑफ वाई पे भी हमें एट यूनिट्स देखने को मिल रहा है। ये है हमारा कंज्यूमर इक्विलिब्रियम पॉइंट इन द केस ऑफ टू कॉमोडिटी, इज इट ओके? नाउ वी कैन वी मैच दिस वन, हम इस चीज को मैच करते हैं, ठीक है, नेगेटिव तक आपका ही जाएगा एंड सेवन पे आपका सिक्स है, वाई में हम लास्ट वाले सेवन यूनिट्स पे हमें सिक्स यूनिट को सेटिस्फेक्शन देखने को मिला है, आप देख सकते हो शेड्यूल में। ओके, देन वी विल मैच दिस वन, हम इस चीज को मैच करते हैं। ओके, तो कंज्यूमर इक्विलिब्रियम पॉइंट हमें देखने को कहां मिली? यहां पे वी कैन से इट इज जस्ट इक्वल टू एम यू एक्स अपॉन पी एक्स इक्वल टू एम यू वाई अपॉन पी वाई, किसके इक्वल है? कंज्यूमर के इनकम पे। कहां पे हमें देखने को मिली थी शेड्यूल पे? टू यूनिट्स ऑफ एक्स एंड फाइव यूनिट्स ऑफ वाई, इट इज ओके। आपकी सारी चीज आपको क्लियर होगी। टू डिफरेंट प्राइस पे हम लोग बहुत इजी वे में ग्राफ बना सकते, देयर इज नो एनी इश्यू रिलेटेड टू द प्राइस ऑफ टू कॉमोडिटी। इक्वल प्राइस और कांस्टेंट प्राइस पे तो बहुत ग्राफ बहुत इजी वे में बन जाते हैं, बट हमें कभी कभी कुछ ऐसे
नंबर्स लेने होते, थोड़ी सी तो आपको लॉजिक लगानी पड़ेगी कि कौन से ऐसे इनकम लें और कौन सा ऐसा प्राइस दें कॉमोडिटी का कि हमारा ग्राफ बहुत अच्छे से बन जाए। आप इसकी भी हेल्प ले सकते हैं थ्रू माय वीडियो एंड आप खुद से भी कोई भी इनकम या प्राइस कॉमोडिटी की अज्यूम करके ग्राफ बनाने का आप ट्राई किया करो, कोशिश किया करो। मे बी चीज के अलावा भी आपको कोई और ऑप्शन मिल जाए कि आप एग्जाम में उस चीज को कर सको। बट अगर कोई प्रॉब्लम भी होती है तो आप वीडियो को फिर से प्ले करके देख लो, यहाँ पे आपको सारी चीजें क्लियर हो जाएंगी विद शेडिंग एंड ग्राफ। ओके, तो ये था हमारा टू कॉमोडिटी केस विद टू डिफरेंट प्राइसेस। इज इट क्लियर? इन द नेक्स्ट वीडियो वी विल डिस्कस अबाउट द इंडिफरेंस सेट एंड इंडिफरेंस कर्व इन आवर नेक्स्ट वीडियो। सो आई कैन से थैंक यू क्लास फॉर टुडे।